लगातार खांसी, सावधानी जरूरी। टीबी की शुरुआत अक्सर खांसी से होती है, लेकिन लापरवाही इसे गंभीर बना सकती है। यह आज भी एक बड़ी स्वास्थ्य चुनौती है, जिसके लक्षण हैं धीरे धीरे बढ़ती खांसी, लगातार बुखार, कमजोरी, वजन कम होना और रात में पसीना आना। याद रखें, टीबी छुपाने से नहीं, सही समय पर जांच और संपूर्ण इलाज कराने से ठीक हो सकता है। बचाव और समाधान। 2 हफ्तों से ज्यादा खांसी हो तो तुरंत जांच कराएं। खांसते या छींकते समय मुंह ढके। पौष्टिक भोजन और साफ सफाई का ध्यान रखें। इलाज बीच में न छोड़ें, पूरा कोर्स लें। टीबी की जांच, इलाज और पोषण सहायता सभी सरकारी चिकित्सा इकाइयों पर मुफ्त उपलब्ध है। जागरूक बने, टीबी को समय रहते पहचानें। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन उत्तर प्रदेश द्वारा जनहित में जारी